नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका साई फैमिली डॉक्टर में। दोस्तों आज हम एम्ब्रोडिल डी सिरप के बेनिफिट्स, यूजेस, इंग्रेडिएंट्स, डोसेज और साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में जानकारी देंगे, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। दोस्तों, एम्ब्रोडिल डी सिरप एक एलोपैथिक दवा है जिसे सूखी खांसी को कम करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। मस्तिष्क में जो खांसी का केंद्र होता है उसकी गतिविधि को कम करके ये काम करती है। एलर्जी के लक्षणों से जैसे नाक बहना, आँखों से पानी आना, छींक आना और गले में खराश होना जैसे लक्षणों से राहत देती है। एरिस्टो फार्मा कंपनी ने इसे बनाया है। 100 ml की पैकिंग में आपको 80 रुपयों में सभी मेडिकल शॉप्स में उपलब्ध हो जाती है। अगर हम इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इसमें 2 इंग्रेडिएंट्स होते हैं। पहला है डेक्स्ट्रोमेथर्पन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg और दूसरा है क्लोरफेनारामाइन मैलेट 2 mg। दोस्तों, अगर हम इसके उपयोग की बात करें तो इसका उपयोग ड्राई कफ यानी सूखी खांसी में करते हैं। सूखी खांसी में बलगम नहीं बनता, इस वजह से ये गले में इरिटेशन करता है और सूखी खांसी आती है। एम्ब्रोडिल डी सिरप सूखी और शुष्क खांसी को दबाती है। दोस्तों, एम्ब्रोडिल डी सिरप के डोसेज की बात करें तो 5 ml दवा दिन में 2 से 3 बार खाने के साथ या खाने के बाद भी आप इसे ले सकते हैं। इस दवा को लेने के तुरंत ही बाद ये अपना काम शुरू करती है और इसका प्रभाव कई घंटों तक बना रहता है। इसका उपयोग डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही करें। दोस्तों, एम्ब्रोडिल डी सिरप एक सुरक्षित और प्रभावी दवा है। अगर हम इसके साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो मिचली, नींद आना, पेट से जुड़ी समस्याएं और कभी-कभी शरीर पर लाल चकत्ते होना जैसे साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और मेडिसिन की जानकारी के साथ। धन्यवाद।